अपने जीवन को खुशहाल बनाने के लिए हमारे इस ज्ञान सीखो यूट्यूब चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में इस घंटी को दबा दीजिए ताकि आप देख सकें सबसे पहले हमारी वीडियोस। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ज्ञान सीखो यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जिनका नाम सी से शुरू होता है उनके बारे में। तो दोस्तों, अगर आपका या आपके किसी फ्रेंड का नाम सी से शुरू होता है तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सी से जिनका नाम शुरू होता है वे एक बात पर कायम नहीं रह सकते। ये अपने विचार बदलते रहते हैं और इनके विचार दूसरे व्यक्तियों से अलग रहते हैं। सी नाम वाले व्यक्ति काफ़ी मेहनती होते हैं। यह लोग अपनी इच्छा को पूरी करने के लिए पूरा प्रयास करते हैं और बहुत जल्द सफलता प्राप्त करते हैं। सी नाम वाले व्यक्ति अगर किसी नई जगह पर जाएं तो यह स्वयं को उस वातावरण में आसानी से बदल नहीं पाते हैं। इस कारण इन्हें नई जगह पर काम करने में थोड़ी परेशानी होती है। सी नाम वाले व्यक्ति दिखने में खूबसूरत और आकर्षक होते हैं। इस नाम के व्यक्ति को आसानी से हर कोई पसंद कर लेता है क्योंकि यह दिल से काफी अच्छे होते हैं। सी नाम वाले व्यक्ति काफी किस्मत वाले होते हैं और इनका हर काम जल्दी हो जाता है और करियर की फील्ड में इन्हें सफलता जरूर मिलती है। सी नाम वाले व्यक्ति सबकी मदद करते हैं। यह व्यक्ति सबके दुख दर्द में साथ देते हैं और किसी के दुख में अंत तक साथ निभाते हैं और उनका साथ नहीं छोड़ते। तो ऐसे होते हैं सी नाम वाले व्यक्ति। उम्मीद है दोस्तों हमारी वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।